हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फूडसाम। आज मैं शक्करपारे की रेसिपी शेयर करूंगी जो कि मैं आटे और सूजी से बनाऊंगी और बनाना बहुत ही इजी है। और आप इसको एक बार बना के 1 महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी मन करे इसको खा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब बटन के साइड में जो बेल का बटन है उसे क्लिक करें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आटे की शक्करपारे बनाने के लिए मैंने इधर 1 कप गेहूं का आटा लिया है जिससे हम रोटी चपाती बनाते हैं, वही आटा है ये। इधर मैंने लिया है 3 टेबलस्पून सूजी, बारीक वाली सूजी लिया है मैंने। इधर मैंने चीनी 6 टेबलस्पून लिया है, या अपने स्वाद के अकॉर्डिंग आप 1 टेबलस्पून कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इधर मैंने 4 बड़े चम्मच यानी कि 1/4 कप घी लिया है। इसके जगह पे आप सेम क्वांटिटी का ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। 2 चुटकी मैंने नमक लिया है। 4 इलायची के सीड को निकाल के उसको कूट लिया है। आप चाहे तो इलायची का पाउडर 1 टीस्पून यूज़ कर सकते हैं। इधर ज़रूरत अनुसार पानी लेंगे और शक्करपारे को तलने के लिए इधर मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल। सबसे पहले एक मिक्सिंग बोल में चीनी डाल लेंगे और इसमें थोड़ा कम करके गुनगुना गर्म पानी डालेंगे ताकि चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए। चीनी को एक बारी में आटे में मिक्स नहीं करेंगे, उससे आटा जो है वो बिखर सकता है। तो इसको पानी में पहले मेल्ट कर लेंगे। पानी जितना कम हो सके उतना कम यूज़ करें, क्योंकि पूरा पानी अगर इस्तेमाल नहीं होता है तो शक्करपारे मीठा नहीं बनेगा। तो इसमें कम से कम पानी डाल के, गुनगुना गर्म पानी डाल के इसको मिक्स कर लीजिए। देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुका है, तो अभी इसको साइड में रख देते हैं और एक दूसरा बोल ले लेते हैं। इसमें आटा डाल देंगे, सूजी, नमक। आप चाहे तो नमक को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नमक डालने से इसका मीठा अच्छे से आता है, स्वाद, मीठा स्वाद। अभी इसमें इलायची का पाउडर डाल दिया है। अभी इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। ये मिक्स हो चुका है। अभी इसमें घी डाल देते हैं। आप चाहे तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, घी से बहुत ही अच्छा एक स्वाद आता है। तो घी डाल के इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक ब्रेड क्रम्स के जैसा बना लेंगे, अच्छे से रब कर लेंगे ताकि घी और आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। जब ये मिक्स हो जाए तो आप थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेके इस तरीके से मुट्ठी में दबाएंगे तो एक गोले जैसा बन जाएगा। इसका मतलब आपका जो मोयन है वो सही से डाला गया है, क्वांटिटी सही है। तो अभी इसमें जो चीनी वाला पानी है उसको थोड़ा थोड़ा करके डाल के एक आटा लगाएंगे। थोड़ा सॉफ्ट आटा लगाएंगे क्योंकि इसमें सूजी डाला है हमने, तो सूजी थोड़ी देर इसको रेस्ट करने के लिए हम लोग रखेंगे। तो तब ये सूजी थोड़ा सा फूलेगा, तो ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। अगर बाइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा आटा और मिक्स कर सकते हैं। थोड़ा सा सॉफ्ट आटा लगाएंगे। ये आटा मैंने अच्छे से गूंद लिया है, देखिए। तो अभी इसको ढक के रख देंगे आधे घंटे के लिए। तब तक ये इसमें सूजी डाला है तो वो फूल जाएगा। और 2 से 3 टेबलस्पून पानी मेरा बच गया है, उसको मैंने साइड करके रख दिया है। तो देखिए रेस्ट करने के बाद ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, आटा सेट हो गया है। तो अभी इससे शक्करपारे बेलेंगे। तो थोड़ा सा पोर्शन मैंने ले लिया है, बाकी का पोर्शन ढक के रख देंगे ताकि वो ड्राई ना हो जाए। तब ये भी गोला बना लेंगे और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क के इसको बेलेंगे हल्के हाथों से। क्योंकि ये आटे का बना है तो ये साइड से फट सकता है,
उसमें चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि इसमें से हम पीसेस निकालेंगे तो ये जो साइड में जो बिखर रहा है तो वो नहीं रहेगा इसमें। अगर आप इसको नहीं घुमा पा रहे हैं तो आप चॉपिंग बोर्ड को जो है जिसमें आप बेल रहे हैं उसको भी घुमा सकते हैं। तो इसको हल्के हाथों से बेल लेंगे और इसका जो थिकनेस है वो ज़्यादा मोटा भी नहीं होगा, ज़्यादा पतला भी नहीं होगा। मैं दिखा दूंगी कितना मोटा इसको बेलना है। तो इसको धीरे धीरे इस तरीके से घुमाते हुए बेल लेंगे। तो ये मेरा बेलना हो चुका है। अभी एक नाइफ़ के मदद से इस तरीके से मैं स्क्वायर और डायमंड शेप में काटूंगी। आप मनपसंद शेप में इसको काट सकते हैं। इसको घुमा लेते हैं बोर्ड को। स्क्वायर शेप में मैं काट रही हूँ। तो देखिए इसका थिकनेस ऐसा रहेगा। तो अभी इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और साइड के जो एक्सेस पोर्शन है उसको भी रख देंगे, उसको उससे बाद में इस कर लेंगे उसको इस तरीके से। तो मैंने इधर और एक रोटी जैसा बेल लिया है, तो इससे मैं डायमंड शेप में काटूंगी। तो उसके लिए पहले इसको लंबे लंबे इस तरीके से काटना है और उसके बाद नाइफ को थोड़ा सा तिरछा करके पकड़ना है और इस तरीके से काटना है, तो ही डायमंड शेप में ये बन जाएगा। देखिए तो अभी इसको फ्राई करेंगे और फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल ऑलरेडी गरम करने के लिए रख दिया है। थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल गरम होने के लिए रखना है और ऑयल जब मीडियम गरम हो जाए तभी फ्लेम को लो करके इसको फ्राई करना है। देखिए ये ऑयल में छोटा सा एक टुकड़ा डाल के देख लेते हैं। देखिए ऑयल अच्छे से गरम है। तो अभी मैंने फ्लेम को लो कर दिया है और एक एक करके इसमें शक्करपारे डाल देंगे, जितना एक बार में आएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। और डालने के तुरंत बाद इसको हिलाएंगे नहीं, 1-2 मिनट बाद ये थोड़ा सा सख्त हो जाएगा, तो तभी इसमें इसको थोड़ा सा पलट देंगे इस तरीके से। और इसको पलटते पलटते लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे 4 से 5 मिनट, या फिर जब तक ना इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो इसको घुमाते रहे, नहीं तो एक साइड से ये जल जाएगा। तो देखिए अच्छा सुनहरा कलर आ चुका है। तो अभी इसको निकाल सकते हैं। एक्सेस ऑयल को निकाल के इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए। और ये टी टाइम स्नैक्स के लिए बहुत ही अच्छा है और बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं। तो आप इसको एयरटाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं 1 महीने के लिए, और जब भी मन करे ये बच्चों को भी दे सकते हैं और आप भी खा सकते हैं। तो बाकी के जो डायमंड शेप वाला था उसे भी मैंने डाल दिया है। ये भी फ्राई हो चुका है दोनों साइड से। इससे डार्क नहीं करेंगे, यही परफेक्ट कलर है। तो अब इसको निकाल लेते हैं और इसको ठंडा होने के बाद ही जार में भरेंगे। बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर अच्छा लगे मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब बटन के साइड में एक बेल का बटन आता है, उसको क्लिक करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फूड साम। आज मैं शेयर करूंगी आलू के खस्ते कचौरी की रेसिपी।
मेरी रेसिपी को फॉलो करके अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल हलवाई स्टाइल आलू की खस्ते कचौरी आप घर पे ही बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब बटन के साइड में जो बेल का बटन है उसे क्लिक करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। आलू के खस्ते कचौरी बनाने के लिए मैंने मैदा लिया है 1 कप। 1 कप मैदे से आप 6 कचौरी बना सकते हैं। आप चाहे तो आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉल्ट लेंगे ज़रूरत के हिसाब से। अजवाइन लिया है 1/4 टीस्पून और मोयन के लिए लेंगे 3 टेबलस्पून ऑयल। आप चाहे तो घी भी यूज़ कर सकते हैं सेम क्वांटिटी का। तो सबसे पहले एक बोल में मैदे को ले लेंगे। आप चाहे तो आटे भी डाल सकते हैं। अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डाल देंगे और नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। मैं इधर ऑयल से मोयन दे रही हूँ। ये 3 टेबलस्पून ऑयल मैंने यूज़ किया है। आप चाहे तो घी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी सारे चीज़ों को पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके रूम टेम्परेचर का पानी डाल के एक मुलायम सा डो लगाएंगे। ये सारी चीज़ें मिक्स हो चुका है। अभी थोड़ा थोड़ा करके पानी मिक्स करेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाना है। देखिए मैंने डो लगा लिया है। देखिए बहुत ही सॉफ्ट है। तो अभी इसको ढक के रख देंगे आधे घंटे के लिए। तब तक हम लोग जो आलू का स्टफिंग है वो बनाएंगे। उसके लिए मैंने 4 बॉइल्ड पोटैटो ले लिया है। हींग लेंगे 1 चुटकी। गरम मसाला पाउडर लेंगे 1/4 टीस्पून। लाल मिर्च पाउडर लेंगे स्वाद अनुसार। आमचूर पाउडर लेंगे 1/4 टीस्पून। हल्दी पाउडर लेंगे 1/2 टीस्पून। नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। 1/4 टीस्पून लेंगे धनिया पाउडर। एक हरी मिर्ची को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और 1 टीस्पून लिया है अदरक का पेस्ट और 2 बड़े चम्मच चॉप किया हुआ हरा धनिया। और ऑयल लगेगा स्टफिंग बनाने के लिए 2 टेबलस्पून। सबसे पहले जो उबला हुआ आलू लिया है उसको स्मैश कर लेंगे। आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं। इसमें बड़ा टुकड़ा नहीं रखना है जैसे कि समोसे की स्टफिंग में रखते हैं। इसमें जो आलू को अच्छे से स्मैश कर लेना है, बड़ा टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। देखिए मैंने स्मैश कर लिया है। तो अभी कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल डाल देते हैं और ऑयल को गर्म होने देते हैं। ऑयल जब थोड़ा सा गर्म हो जाए तभी इसमें कटे हुए हरी मिर्ची और अदरक डाल देंगे। इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। ये फ्राई हो जाने के बाद इसमें डालेंगे हींग। थोड़ा सा हींग डाल दिया मैंने। अभी गैस की फ्लेम को लो करके सारे जो पाउडर्ड मसाले हैं वो डालेंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर और गरम मसाला पाउडर। गैस की फ्लेम को लो रखें नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो अभी आप चाहे तो गैस की फ्लेम को ऑफ करके उसके बाद मसाले डाल सकते हैं। और इधर स्मैश किया हुआ आलू डाल दिया है मैंने। ज़रूरत अनुसार नमक डालेंगे। कटा हुआ हरा धनिया। अभी सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी इसको ठंडा होने देते हैं। उसके बाद कचौरियाँ बनाएंगे। मिक्सचर ठंडा हो चुका है और डो भी रेस्ट हो चुका है 30 मिनट्स के लिए। अभी इसमें से लोइयाँ तोड़ लेते हैं। मैंने जितना मैदा लिया है उससे आप 6 कचौरी बना सकते हैं। तो 6 लोइयाँ तोड़ लेते हैं इसमें से। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो इसका दुगना या जितना मैदा आपको चाहिए उतना आप यूज़ कर सकते हैं।
और इसका जो लोई होगा वो पूरी से थोड़ा सा बड़ा होगा लोइया। तो इधर मैंने जो स्टफिंग है उसको भी गोली बना लिया है। जितना क्वांटिटी का मैदा लेना है उतना ही क्वांटिटी का आलू का स्टफिंग भी लेना है, सेम क्वांटिटी का होगा। तो अभी इसको मुंह को अच्छे से बंद कर लेंगे और एक्सेस जो मैदा है उसको हटा देंगे। तो ये अच्छे से सील हो गया है। तो इसी तरीके से बाकी के भी बना लेंगे। मैदे का बॉल का साइज और जो आलू का स्टफिंग यूज़ करेंगे वो सेम क्वांटिटी का होगा, ना ज़्यादा लेंगे ना थोड़ा कम लेंगे। ज़्यादा लेंगे तो ये फट के बाहर आ जाएगा और कम लेंगे तो उतना अच्छा नहीं बनेगा, स्वाद नहीं आएगा आलू का। तो इसी तरीके से मैंने सारे बना लिया है। अभी इसको उंगली की मदद से इस तरीके से थोड़ा सा फैला देंगे। बेलन से मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि उससे फट के स्टफिंग बाहर आ सकता है। तो हल्के हाथों से इस तरीके से फैला के रेडी कर लेंगे। और इसका साइज़ जो है वो बहुत बड़ा नहीं होगा, आप साइज़ देख सकते हैं। और ये थोड़ा सा मोटा ही होगा, कचौरी जैसा होता है। तो इस तरीके से सारे कचौरी बना लेंगे। और इसको डीप फ्राई करने के लिए ऑयल को थोड़ा सा हल्का गरम करके उसमें ही इसको डालना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा गरम करेंगे तो ये जल्दी जल जाएगा, क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इसको लो फ्लेम में धीरे धीरे, मैंने इधर ऑयल ऑलरेडी गरम होने के लिए रख दिया था, तो ऑयल हल्का गरम हुआ है बस। तो अभी इसमें कचौरियाँ डाल देते हैं। एक बार में जितना आएगा उतना डालेंगे। और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे धीरे धीरे ब्राउन होने तक, एक साइड से ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे तो ही ये खस्ता कचौरी क्रिस्पी बनेगा। देखिए एक साइड से ये ब्राउन हो चुका है, तो अभी इसको पलट देंगे। दूसरी साइड से भी ब्राउन होने तक इसको पलट पलट के सेक लेंगे। देखिए ये अच्छा कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन। ये कलर आने में 10 मिनट लग जाता है, 10 से 12 मिनट। तो अभी इसको किचन टॉवल पे निकाल लेते हैं और सेम तरीके से बाकी के भी फ्राई कर लेते हैं। लो फ्लेम पे धीरे धीरे इसको फ्राई करना है टाइम लेके, तो ही ये बहुत अच्छा क्रिस्पी खस्ता बनेगा। देखिए ये कचौरी भी रेडी हो गया है, इसे भी निकाल लेते हैं और इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है और उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पे है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। रेडी हो गया है गर्मा गर्म आलू के खस्ते कचौरी, और इसको गर्मा गर्म ही सर्व करना है, ठंडा हो जाएगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर अच्छा लगे मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फूडसम। आज मैं आलू सेव बनाऊंगी जो कि बहुत ही अच्छा बनता है घर पे, बिल्कुल मार्केट जैसा, और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब बटन के साइड में एक बेल का बटन आता है, उसे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आलू सेव बनाने के लिए मैंने इधर 4 उबले हुए आलू लिया है, मीडियम साइज़ का आलू है, और इसके छिलके को मैंने निकाल दिया है। और इधर मैंने लिया है 1.5 कप बेसन। इसमें से जितना बेसन लगेगा उतना यूज़ करेंगे, वो मैं बाद में बता दूंगी। हींग लगेगा 1/4 टीस्पून। और इधर मैंने 1 टेबल स्पून चावल का आटा लिया है, ये टोटली ऑप्शनल है, इससे बहुत ही क्रिस्पी होता है। इधर मैंने लिया है भुना हुआ जीरा पाउडर 1/2 टीस्पून, हल्दी पाउडर 1/2 टीस्पून, 1 टीस्पून लेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर लेंगे 1 टीस्पून, और गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून, आमचूर पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा 1.5 टीस्पून, और नमक लेंगे स्वाद अनुसार।
और मैं ऑयल में इसको फ्राई करूँगी तो उसके लिए ऑयल लगेगा। सबसे पहले जो आलू है उसको ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे, बारीक जो ग्रेटर आता है उससे, क्योंकि आलू में अगर गुठलियाँ रह जाएगा तो जब सेब बनाएंगे तो वो अच्छे से नहीं निकलेगा झारे से। तो उसके लिए इसको अच्छे से स्मैश कर लेना बहुत ज़रूरी है। आप हाथों से भी कर सकते हैं लेकिन बहुत ही अच्छे से करना है। तो उसमें स्वादानुसार नमक डाल दिया है मैंने, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर थोड़ा ज़्यादा करके क्योंकि थोड़ा खट्टा होता है, और गरम मसाला पाउडर मैंने डाल दिया है। अभी थोड़ा सा हींग डाल दिया है और ये चावल का आटा 1 टेबलस्पून जितना मैंने ऑयल, कुकिंग ऑयल डाला है। अभी थोड़ा थोड़ा करके इसमें बेसन डालेंगे और मिलाएंगे। जितना बेसन यूज़ होगा उतना ही यूज़ करेंगे, एक बार में पूरा नहीं ऐड करेंगे। तो अच्छे से स्मैश करना है ताकि आलू के कोई बड़े टुकड़े ना रह जाए। और ये जो बैटर है, ये डो है, ये थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का ही होगा, ऐसा ही होता है, तो उसमें घबराने की कोई बात नहीं है। मैंने इधर टोटल 1.5 कप और 2 टेबलस्पून बाद में ऐड किया है बेसन। तो ये थोड़ा सा हाथ में चिपकेगा। बाकी का बेसन भी मैंने डाल दिया है। हाथ को मैंने क्लीन कर लिया है, देखिए इस तरीके का टेक्सचर होगा। तो अभी हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसको अभी साइड में रख देंगे डो को। और इसके बनाने के लिए एक सांचा लगेगा, सेब का सांचा मिलता है मार्केट में, इस तरीके का होता है। तो इसमें जो बारीक वाला छेद वाला है इससे मैं बनाऊंगी, इस झारे से, मोटे वाले से नहीं बनाऊंगी। आप चाहे तो उससे भी बना सकते हैं। और इसमें मैं ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस कर ले रही हूँ। तो इसको लगा देंगे। तो अभी अंदर भी थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इस ऊपर के हिस्से में भी थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, ऑयल लगा लिया है। अभी थोड़ा सा पोर्शन लेके आलू का जो मिक्सचर है उसको डाल देंगे इसके अंदर। और इसमें जो तीखा वगैरह है उसका क्वांटिटी आप एडजस्ट कर सकते हैं जितना पसंद है। घर में बनाने का वही फ़ायदा होता है, तो आप उस अकॉर्डिंग बना लीजिए। तो इसको मैंने टाइट करके बंद कर लिया है। इधर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल मीडियम गर्म ऑयल चाहिए। एक छोटा सा टुकड़ा डाल के आप देख लीजिए, वो अगर अच्छे से तैर रहा है इसका मतलब ऑयल गर्म है। तो उसे मैंने निकाल दिया है। आप पहले थोड़ा सा बना के टेस्ट करके देख सकते हैं, अगर कुछ स्वाद में कमी होगा तो आप मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा सा सेब इसमें डाल देंगे। ऊपर का जो हैंडल है उसको घुमाएंगे तो ये सेब निकल के आएगा, एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो इसको मैंने पलट दिया है 2-3 मिनट के बाद, जब ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए और दोनों साइड से ये फ्राई हो चुका है तो इसको ऑयल से निकाल लेंगे। और फ्लेम को लो रख के इसको फ्राई करना है ताकि ये अच्छे से कुरकुरा बने। और इसी तरीके से घुमा घुमा के बाकी के सेब भी फ्राई कर लेंगे। इस टाइम ऑयल जो है बहुत गर्म रहता है, तो थोड़ा सा डिस्टेंस में डालिएगा, इसको पकड़िएगा। तो ये भी फ्राई हो चुका है। एक्सेस ऑयल को इस तरीके से आप ड्रेन आउट कर सकते हैं किसी भी छन्नी में या झारे में, इस तरीके से रख के। तो इसी तरीके से सारे जो सेब है उसको मैंने फ्राई कर लिया है। देखिए बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो इस तरीके से इसको स्टोर नहीं कर सकते हैं, तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। उसके बाद इसको एयरटाइट कंटेनर में भर के 1 महीने तक खा सकते हैं इसको। तो दिवाली में इसको आप बना के घर पे रख सकते हैं। मार्केट में भी मिलता है लेकिन घर का जो स्वाद है वो अलग होता है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। अगर अच्छा लगे मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फूडसम।
आज मैं बनाऊंगी समोसा। समोसा में सबसे इम्पोर्टेंट होता है उसका स्टफिंग। परफेक्ट आलू का स्टफिंग कैसे बनाना है और बाहर का जो लेयर होता है उसे कैसे बहुत खस्ता और कैसे फोल्ड करना है, वही मैं आज बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए लाइक करें मेरे वीडियो को, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल का आइकन आता है उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। समोसा बनाने के लिए मैंने लिया है 2 कप मैदा। इससे 8 से 10 समोसे बन जाएंगे। और इधर मैंने स्टफिंग के लिए लिया है उबला हुआ आलू। मैंने छोटे साइज़ का लिया है इसलिए 8 से 10 आलू लिया है। आपका अगर मीडियम और बड़े साइज़ का है तो 3 से 4 आलू ही इनफ रहेगा। और मैंने हरे मटर लिया है आधा कप, इसको भी मैंने पहले से उबाल लिया है। उसके बाद मैंने लिया है 2 बड़े चम्मच चॉप किया हुआ हरा धनिया और पुदीना लिया है 8 से 10। इसको डालने के टाइम चॉप करेंगे, नहीं तो काला पड़ जाएगा। हींग लेंगे 1 चुटकी। इधर सॉल्ट लिया है मैंने, ये स्वाद के हिसाब से डालेंगे। और गरम मसाला पाउडर डालेंगे 1/2 टीस्पून। लाल मिर्च पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते, ये भी मैंने 1/2 टीस्पून डाला है। चाट मसाला 1/4 टीस्पून। हल्दी पाउडर डालेंगे 1/2 टीस्पून। 1 टेबलस्पून मैंने अदरक का पेस्ट लिया है। और इधर मैंने 4 से 5 काजू को बारीक चॉप कर लिया है और 8 से 10 किशमिश लिया है, ये ऑप्शनल है टोटली। इधर मैंने अजवाइन लिया है 1 टीस्पून, ये मैदा में डालेंगे। और इधर मैंने लिया है सौंफ 1 टेबलस्पून, जीरा 1 टेबलस्पून और धनिया 1 टेबलस्पून। सभी को, इन तीनों चीज़ों को सेम क्वांटिटी में लेना है और इसको ड्राई रोस्ट कर लेना है जब तक ना अच्छा सा स्मेल आने लगे। और उसके बाद इसको कूट लेना है, बिल्कुल बारीक नहीं कूटना है। देखिए इस तरीके से दरदरा सा इसको कूट लेना है। और इस मसाले को यूज़ करेंगे 1 टीस्पून। और इधर मैंने ऑयल लिया है, मैदे में डालेंगे 1/4 कप। और स्टफिंग को फ्राई करने के लिए 3 टेबलस्पून ऑयल लगेगा। सबसे पहले स्टफिंग बनाएंगे, उसके लिए आलू को इस तरीके से हाथों से तोड़ लेना है। बहुत बारीक नहीं तोड़ना है, थोड़ा थोड़ा बड़े टुकड़े रहेगा और थोड़ा सा अच्छे से स्मैश हो जाएगा। इस तरीके से आपको आलू को स्मैश कर लेना है। अभी एक कढ़ाई में अराउंड 3 टेबलस्पून ऑयल डाल के ऑयल को हल्का गरम कर लेंगे। अभी हींग डालने के बाद इसमें जो उबले हुए हरे मटर है उसको डाल देंगे और इसको 1-2 मिनट के लिए चला लेंगे। उसके बाद इसमें ड्राई मसाले जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और ये अदरक डाल दिया मैंने। अभी इसको 1 से 2 मिनट के लिए चला लेंगे लो फ्लेम पे। अभी इसमें चॉप किया हुआ काजू, किशमिश और जो हमने जो मसाला कूट के रखा था वो भी डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, एक बार डाल के देख सकते हैं। और ये इधर मैंने आलू डाल दिया है और स्वाद के हिसाब से नमक भी डाल दिया है। और इधर मैंने डाला है गरम मसाला पाउडर और चाट मसाला पाउडर। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस मसालों के साथ आलू को मिक्स करना है। और ये स्टफिंग बहुत ही अच्छा, एकदम परफेक्ट बनता है। अभी इसमें हरा धनिया चॉप किया हुआ और पुदीना डाल देंगे। पुदीना ऑप्शनल है, आप ना चाहे तो ना डाल सकते हैं। अभी इसको एक बार और मिक्स कर लेंगे। और इस स्टफिंग को ठंडा होने के बाद ही समोसे को बनाएंगे। गरम स्टफिंग अगर समोसे में भरेंगे तो वो फट जाएगा तलने के टाइम। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। स्टफिंग रेडी हो चुका है और सारे इंग्रेडिएंट्स का लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी जब तक वो ठंडा होता है मैदे का डो लगा लेंगे। उसमें मैंने अजवाइन और स्वाद के हिसाब से नमक डाल दिया है
और इसमें 1/4 कप के करीब ऑयल डालना है। मोयन अच्छे से डालना है तो ही खस्ता बनेगा ये। अगर आप स्पून से डाल रहे हैं तो आपको 5 से 6 टेबलस्पून ऑयल डालना होगा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद ही इसमें पानी डाल के मैदे का डो लगाएंगे। मैंने और 2 टेबलस्पून डाला है। टोटल मैंने इधर 6 टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है। ये 1/4 कप के करीब है। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इस तरीके से अगर मुट्ठी में दबाएंगे तो एक अच्छे से दब जाएगा। ऐसे आपको चेक करना है और उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के एक टाइट डो लगाना है। पूरी के जैसा नरम नहीं लगाना है। नरम लगाएंगे तो समोसा बनाने में डिफ़िकल्टी आएगा, तो थोड़ा सा टाइट डो लगाना है इसका। जब डो अच्छे से लग जाए उसके बाद भी इसको 4 से 5 मिनट अच्छे से गूंदना है और थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है। ये मेरा डो बन के रेडी है। अभी इसको 5 से 6 मिनट इस तरीके से मसलना है। देखिए ये डो कितना टाइट है। इस तरीके का डो चाहिए। अभी इसको ढक के रखेंगे 20 से 30 मिनट तक। उसके बाद समोसा बनाएंगे। ये डो रेडी हो चुका है। देखिए अभी इसमें से लोइयां तोड़ लेंगे। उसके पहले इसको 1 से 2 मिनट इस तरीके से गूंद लेना है और इसका जो डो होगा वो हम लोग चपाती का जैसे डो लगाते हैं उस साइज का होगा। और साइज आप आपके हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। ऐसा नहीं कि ऐसा ही साइज बनाना है। शॉप में जो समोसा मिलता है ये मैंने उस साइज का बनाया है। अभी बेलने के लिए एक चकले में इसको इस तरीके से पहले राउंड कर लेना है। उसके बाद चकले में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको लंबा शेप में बेलना है। पहले थोड़ा सा गोल बेल लेंगे इस तरीके से, फिर इसको लंबा करेंगे और इसका जो थिकनेस होगा वो पूरी से मोटा होगा। देख सकते हैं इसका थिकनेस क्या है। अभी इसको बीच में से इस तरीके से हाफ सर्कल में काट लेंगे। काटने के बाद एक पोर्शन को लेंगे और जिस तरह साइड में हमने काटा है उस साइड के आधे हिस्से में पानी लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए। और उसको बाहर के तरफ, जिस साइड पानी लगाया है उसको बाहर के तरफ डाल के इस तरीके से अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए। इसको बहुत ही अच्छे से प्रेस करना है, नहीं तो स्टफिंग बाहर आ जाएगा। उसके बाद ये कोन के जैसा लगेगा। अभी इसमें स्टफिंग डालेंगे और इसको अच्छे से दबा देंगे। जितना स्टफिंग डालेंगे उतना ही टेस्टी लगेगा। अभी जो खुला पोर्शन है उसमें पानी लगा लेंगे चारों तरफ अंदर के साइड में। और जिस साइड हमने जोड़ा है उसके ठीक ऑपोजिट साइड में एक स्प्लिट लगाना है। इस तरीके से एक प्लीट लगाना है और उस प्लीट को पहले जिस साइड पे जोड़ा था उस साइड में लाके अच्छे से दबा देना है और बाकी खाली साइड को अच्छे से दबा लेना है। देखिए समोसा रेडी हो गया है और उसको इस तरीके से बिठा करके रखना है तो इसका शेप ऐसा ही रहेगा, खराब नहीं होगा। बिल्कुल इसी तरीके से और एक समोसा बना लेंगे। ये आधे हिस्से में पानी लगाना है और पानी लगाने की जिस साइड में पानी लगाया है उसको बाहर की तरफ रखेंगे और इस तरीके से अच्छे से ऊपर से नीचे तक दबा देंगे। अच्छे से प्रेस करते हुए दबाना है। अभी इसको हाथों में इस तरीके से पकड़ के अंदर में स्टफिंग डाल देना है। हाथों से डालेंगे तो ही बेटर है, चम्मच से उतना अच्छे से नहीं बैठता है। अभी खुले साइड में, अंदर के साइड में पानी लगा लेंगे चारों तरफ।
और जिस साइड से जोड़ा है उसके ठीक ऑपोजिट साइड में प्लीट लगाएंगे इस तरीके से। उसके बाद दोनों साइड को जोड़ देंगे और अच्छे से दबा लेंगे ताकि तलते समय ये फटे ना। ये रेडी हो गया है। मैंने इधर 4 समोसे तल के दिखाऊंगी पहले। उसके लिए मैंने ऑयल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल को लो टू मीडियम गर्म होना चाहिए। एक छोटा सा टुकड़ा डाल के देखिए कि तुरंत ऊपर नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये मीडियम गर्म है। ज़्यादा गर्म होगा तो समोसा खस्ता नहीं बनेगा। अभी इसमें एक एक करके समोसे को डाल देंगे और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे धीरे धीरे टाइम लेके तलना है ताकि ये अंदर से अच्छे से पक भी जाए और बहुत खस्ता भी बने। खस्ता होने के लिए 2 ही चीज़ याद रखना है, इसको लो फ्लेम पे तलना है और मोयन अच्छे से ज़्यादा करके डालना है। अभी ये एक साइड से थोड़ा सा हुआ है, इसको पलटते हुए लो फ्लेम पे टाइम लेके धीरे धीरे तलेंगे। बीच बीच में इसको पलटते रहना है और तेल भी अच्छे क्वांटिटी में डालना है। देखिए इसका अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अभी इसको अच्छे से ऑयल को ड्रेन आउट करके कोई भी किचन नैपकिन में इसको निकाल लीजिए और इसको सर्व करने के लिए ग्रीन चटनी या फिर समोसे वाले जो चटनी आते हैं मार्केट में, उसका रेसिपी भी मैंने दिया है। उस दोनों चटनियों की रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक जो है उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, आप चाहे तो चेक कर सकते हो। देखिए गर्मा गर्म बिल्कुल हलवाई स्टाइल समोसा रेडी है। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आया है लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ। थैंक यू।